क्या आपके जॉइंट्स में से भी इसी तरह आवाज़ आती है जब आप कोई मूवमेंट करते हैं, या आप डेलिब्रेटली अपने आप को रिलैक्स करने के लिए ऐसे क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड निकालते हैं? तो आज मैं इस वीडियो में आपको इसी क्रैकिंग साउंड और पॉपिंग साउंड जो हमारे जॉइंट्स में से आती है, या हम जो पटाखे निकालते हैं अपने नकल्स में से, ये काफ़ी लोग में बहुत कॉमन देखा गया है। तो मैं इस वीडियो में आपको इसी के बारे में डिटेल में बताऊंगा कि ये क्रैकिंग साउंड क्यों आती है और इससे क्या क्या नुकसान हो सकता है या क्या क्या मिसकंसेप्शंस हैं इस क्रैकिंग साउंड को लेकर। तो आइए इसमें डिटेल में वीडियो में देखते हैं। जॉइंट्स में से क्रैकिंग साउंड आना या पटाखे बजना हम डे टू डे लाइफ में बहुत कॉमनली देखते हैं। कुछ लोगों को आदत होती है वो बैठे बैठे अपनी फिंगर्स को क्रैक करते रहते हैं। ये जॉइंट क्रैकिंग और साउंड होती क्या है? जब हमारा जॉइंट होता है उसमें वो कैप्सूल से अटैच्ड होता है, कैप्सूल से कवर्ड होता है। वो कैप्सूल में साइनोवियल फ्लूइड होता है और उस फ्लूइड में स्पेसिस होती हैं जिसमें हमारी गैसेस होती हैं। वो गैस फिल्ड स्पेसिस होती हैं जिसमें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड होती है। जब हम अपने जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं तो वो बबल्स और उसके गैस बबल्स जॉइंट स्पेस में आ जाते हैं, और जब वो गैस बबल बर्स्ट करता है हमारे जॉइंट में तब ये क्रैकिंग साउंड आती है। इसी को पटाखा बजाना बोलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्या ये क्रैकिंग और पॉपिंग सेफ़ है कि नहीं? इसका सेफ़ होना या ना होना इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आप जब भी आपके जॉइंट में से आवाज़ आती है या क्रैकिंग साउंड आती है तो वो एक तो पेनलेस होनी चाहिए, यानी कि पेन फ्री है, उसमें स्वेलिंग नहीं है और रेडनेस नहीं है और जॉइंट में से हीट नहीं निकल रही हो। ये सब चीज़ें अगर सही हैं तो आपके जॉइंट में से कभी कभार आवाज़ आना एक नॉर्मल फिनोमेना है। पर जो लोग ओवर स्ट्रेच करके अपने लिगामेंट्स को या जानबूझकर अपने रिलीफ के लिए वो बार बार क्रैकिंग करते हैं, वो बिल्कुल गलत है। क्योंकि लिगामेंट का काम होता है बोन को बोन के साथ जोड़ के रखना, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करना। जब हम इसको ओवर स्ट्रेच कर लेते हैं तो लिगामेंट लूज़ हो जाता है और बोन के फ्रेगमेंट्स आपस में टकराने लगते हैं। ये चीज़ से जो पटाखे निकलते हैं या क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड आती है, ये बिल्कुल गलत होती है। तो अपने नॉर्मल फिनोमिना में एक आधी मूवमेंट में क्रैकिंग होना कोई बड़ी बात नहीं है, नॉर्मल चीज़ है। पर इसको ओवर यूज़ या ओवर स्ट्रेच करके कभी नहीं निकालना चाहिए। जब भी रेगुलर क्रैकिंग करने वालों को मना किया जाता है तो वो हमेशा बोलते हैं कि नेक क्रैक करने से या हमें पटाखा निकालने से काफ़ी रिलीफ मिलता है। वो रिलीफ मिलने का कारण होता है कि जो हमारा फ्लूइड लुब्रिकेशन के लिए काम आता है उसमें जब गैस एक प्रेशर क्रिएट करती है, गैस बबल्स, जब हम अपने उस जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं तो उसमें से जॉइंट कैप्सूल में से इंस्टेंट फ्लो ऑफ गैस बबल रिलीज़ होता है, और जब वो क्रैक करता है तो वो लुब्रिकेटिंग जो फ्लूइड है वो इंस्टेंटली फ्लो करता है, जो कि एक प्रेशर रिलीज़ कर देता है उस जॉइंट से। इसीलिए उनको ये करना अच्छा लगता है और उन्हें रिलीफ फील होता है। पर जब हम अपनी बैक मसल्स को या हम जब मूव करते हैं तो बैक मसल्स में से जब पटाखे की आवाज़ आती है या क्रैकिंग साउंड आती है तो हमारे जो लिगामेंट होता है और जो फेसेट जॉइंट होता है वो हल्का सा अपने आप को एडजस्ट करता है, सेपरेट होता है। उस सेपरेटिंग में वो जो जॉइंट की जो मोबिलिटी कम हुई होती है वो इंस्टेंटली रिलीफ होती है और हमारी मोबिलिटी इंक्रीज़ हो जाती है। इसीलिए नेक और बैक के लिए अपने जो पेशेंट्स हैं या क्रैकिंग करने वाले हैं उनको बहुत रिलीफ फील होता है। हर बार क्रैकिंग साउंड या पॉपिंग साउंड गैस बबल्स के बर्स्ट करने पर नहीं आती, कई बार ये पैथोलॉजिकली भी होती है। जैसे नी जॉइंट में जब हमारी पटेला जो चपनी है वो हमारी फीमर के बीच में जब मूवमेंट उसकी ख़राब होती है या मसल इम्बैलेंस की वजह से वो ग्राइंडिंग और फ्रिक्शन करने लगती है, तब जो साउंड आती है वो पैथोलॉजिकली होती है और उसमें पेनफुल भी होता है। उस साउंड की वजह से नी जॉइंट ख़राब होना शुरू होता है, डीजनरेट होना शुरू होता है। तो उसके लिए हमें ट्रीटमेंट ज़रूर लेना चाहिए, उसको ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि ये जॉइंट्स क्रैकिंग और पॉपिंग क्यों होती है और क्यों हमारी फिंगर्स में से और जॉइंट्स में से पटाखे बजते हैं। पर मेरा पर्सनल ओपिनियन फिर भी यही है कि अगर ये कभी कभार हो रहा है और ये पेन फ्री है तो ये नॉर्मल फिनोमेना है। पर आप इसकी आदत बिल्कुल ना बनाइए, फोर्सफुली पटाखे बजाने की कोशिश मत कीजिए, और अगर ये चीज़ पेनफुल है तो इसका ट्रीटमेंट ज़रूर करवाइए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए जिनको पटाखे बजाने की आदत है।